गरीब के बच्चों के लगवा रहे थे। सुबह से ही कर रहा है 6 फुट का 6 फुट का क्या बोल रहा था 6 फुट का बच्चे चौड़ा हो जाएगा यहाँ पर आगे भाई की तस्वीर में आ रही है लेकिन भाई की दरवाजे से नहीं है क्योंकि कुछ डिफरेंट है बच्चे हाइट का डिफरेंट दिख रहा है वो भाई की 3 मिनटों में बच्चे थे बच्चे सब